ये क्या बदतमीजी है। भाई साहब बच्चे खा सकते हो, हम कुल्फी नहीं खा सकते हैं यार। ये भी खाओ भाई, आप जानते भाई, आप जानते हो मैं कौन। ये क्या बदतमीजी है। मजाक करो मजाक करो, आप अब डायरेक्ट नाराज हो गए यार, पूरा कुल्फा अंदर डाल दिया यार। टिकटॉक वाला इतना बच्चा नहीं समझो ना यार। कोई ऐसा करता है आप बंदे के साथ। सामने देखो कैमरा लगा हुआ है, कैमरा लगा हुआ है। भाईजान के लिए एक और बना दो बड़ी वाली कुल्फी। नाराज नहीं होना भाई, हो ना यार।